मुलेठी खाने के फायदे। फायदा नंबर 1, मुलेठी गले की खराश और सूजन को कम करने में मदद करती है। इसके सेवन से खांसी और हिचकी की समस्या में भी आराम मिलता है। फायदा नंबर 2, मुलेठी में मौजूद पोषक तत्व तनाव और एंजाइटी को कम करने में सहायक होते हैं। यह आपके मानसिक स्वास्थ्य के लिए बेहद फायदेमंद है। फायदा नंबर 3, मुलेठी ब्लड शुगर लेवल को नियंत्रित करने में मदद करती है। इसके एंटी डायबिटिक गुण डायबिटीज के मरीजों के लिए लाभकारी साबित हो सकते हैं। फायदा नंबर 4, मुलेठी अस्थमा और ब्रोंकाइटिस जैसी सांस संबंधी समस्याओं में राहत देती है। इसका कफ नाशक गुण सांस की नली को साफ करने में मदद करता है। फायदा नंबर 5, मुलेठी लीवर से टॉक्सिन्स को बाहर निकालती है, जिससे आपका लीवर स्वस्थ और सक्रिय बना रहता है। ऐसे ही और हेल्थ टिप्स पाने के लिए हमें फॉलो कीजिए।